नमस्कार, बोल स्काई में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। बदलते मौसम और पॉल्यूशन के कारण इन दिनों नाक बंद होने, गले में जलन और कफ जमा होने, खांसी आने की समस्या बेहद आम है। ऐसे में हर दिन मेडिसिन भी नहीं खाई जा सकती क्योंकि उसके भी अपने साइड इफेक्ट्स होते हैं। ऐसे में कुछ घरेलू, सुरक्षित और कारगर तरीके अपनाकर आप सेहत से जुड़ी इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। बंद नाक और गले में हो रही दिक्कत से बचने के लिए आप गर्म लिक्विड का सेवन करते रहें। पानी भी हल्का गुनगुना लें। अदरक की चाय, ब्लैक टी, ग्रीन टी और काढ़ा जैसी चीजों का सेवन आपको पॉल्यूशन और बदलते मौसम के प्रभाव से बचाएगा। विक्स के जरिए नाक खोलना सबसे आसान तरीका है। गले पर लगाने से भी ये काफी हद तक राहत देती है। आप बंद नाक और गले की दिक्कत के लिए गर्म पानी में विक्स डालकर उसकी भाप भी ले सकते हैं। खास बात यह है कि सफर के दौरान इस तरह की दिक्कत से बचने के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं, लेकिन 2 साल से कम उम्र के बच्चों को डॉक्टर की सलाह के बिना विक्स ना लगाएं और बच्चों को इसकी भाप भी ना दें। पॉल्यूशन के घातक असर और सर्दी से बचने के लिए लहसुन का इस्तेमाल खाने में जरूर करें। हो सके तो दिन में एक बार लहसुन की एक कली को कच्चा चबाकर खाएं। अगर ऐसा ना कर पाएं तो दाल सब्जी में लहसुन का उपयोग जरूर करें। जुकाम होने पर दूध पीने के लिए मना किया जाता है क्योंकि ऐसी स्थिति में दूध कफ बढ़ाने का काम करता है, लेकिन अदरक डालकर पकाया गया दूध हल्दी मिक्स करके पीने से जुकाम और गले की समस्या में तुरंत राहत मिलती है। सर्दी के कारण बंद होने वाली नाक और गले की समस्या से काली मिर्च और शहद का मिश्रण भी बचा सकता है। एक बड़ा चम्मच शहद में 2 से 3 चुटकी पीसी काली मिर्च मिलाएं और रात को सोने से पहले इसका सेवन करें। एप्पल साइडर विनेगर या सेब का सिरका पॉल्यूशन के प्रभाव और सर्दी के कारण होने वाली बीमारियों से बचाने का बहुत आसान और सेफ तरीका है। इसके लिए 1 कप गर्म पानी में 2 टीस्पून सेब का सिरका और 1 टेबलस्पून शहद मिला लें। इसे चाय की तरह पिएं। दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन कर सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। इसी तरह की अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।